चुके हैं। ओ गाइस देखिए ये वाला है, आप खुद देख सकते हैं। और ऑयल पेस्टल्स बहुत अच्छे हैं और ये भी बहुत अच्छा है। ये क्रॉस है और इसके ये कलर भी बहुत अच्छे हैं। तो अगर आपको मेरे ब्लॉग्स पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। और मैं अगली बार भी आपको इसके ना क्या बोलते हैं कलर में दिखाऊंगी। तो आप प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। बाय बाय गाइस।